गलती से भी अपनी गाड़ी में E20 फ्यूल मत डालना, क्योंकि ये इंजन के लिए जहर से कम नहीं। रिसेंटली आपने भी नोटिस किया होगा, ऑलमोस्ट सभी पेट्रोल पंप पे E20 फ्यूल आ चुका है। बट E20 फ्यूल है क्या? वेल, E20 में ई का मतलब है इथेनॉल और 20 मीन्स 20%। मतलब हमारी गवर्नमेंट पेट्रोल और डीजल में 20% इथेनॉल मिक्स करके हमें बेच रही है। और इसके पीछे गवर्नमेंट का कहना है इथेनॉल शुगर कैन से बनता है और इंडिया शुगर कैन का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है। बट E20 फ्यूल के कुछ फ्लॉज भी है, जैसे कि लो परफॉर्मेंस, और दूसरा है इंजन डैमेज, और तीसरा है गाड़ी का माइलेज कम आने को हो जाती है। और ऐसे कंटेंट के लिए तुम सब्सक्राइब कर सकते हो।